हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज मैं आपको ड्राई कफ की समस्या का इलाज जो है वो मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको ड्राई कफ की समस्या रहती है तो आप कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करें। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 3 प्रकार की मेडिसिन जो है वो यहाँ पे मैंने ली है। एक सिरप है, कफ सिरप, और एक एंटीबायोटिक है, और एक जो है ये बेटनीसोल टैबलेट है। यहाँ पे 3 प्रकार की मेडिसिन है। सबसे पहले कफ सिरप की बात करूँगा तो ये कफरिल डी सिरप जो है ये मैंने ली है। और कफरिल डी सिरप जो है ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। ये मेड मिनरल की बनाई हुई एक बहुत ही शानदार और बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। इसकी प्राइस की बात करें तो 112 रुपये इसकी प्राइस है। ये 100 ml के पैक में आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस प्रकार के मेड मिनरल की बेजिंग जो है वो की गई है। ओरिजिनल जो ब्रांड की आती है वो इस प्रकार की बोतल जो है वो आपको देखने को मिलेगी। आपको कैप भी यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। ये मेड मिनरल का लोगो जो है वो आपको मिल जाता है। तो इस प्रकार की सिरप जो है वो आपको मिलती है। इसके अंदर अगर आप मोलिकुल देखें तो इसके अंदर 3 प्रकार के मोलिकुल का इस्तेमाल किया गया है। पहला डेक्सामेथोक्सोन हाइड्रोक्लोराइड, और दूसरा यहाँ पे आप देखें तो फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, और तीसरी की बात करें तो क्लोरफिनालमेन मेंटेड इसके अंदर जो है वो इस्तेमाल किया गया है। तो 3 प्रकार की मोलिकुल जो है वो यहाँ पे इस सिरप में इस्तेमाल की गई है, जो कि यहाँ पे आप देखें तो पर 5 ml में यहाँ पे देखें तो डेक्सामेथोक्सोन हाइड्रोब्रोमाइड जो है वो 15 mg, फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो है वो 5 mg, और क्लोरफिनालमेन यहाँ पे 2 mg इस्तेमाल की गई है। तो ये कफ सिरप जो है ये बहुत ही बढ़िया और बेटर कफ सिरप है। अगर आपको ड्राई कफ की समस्या रहती है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो ड्राई कफ की समस्या है वो तुरंत ही ठीक हो जाती है और बहुत क्विक और जल्द रिलीफ आपको दिलाती है। दूसरी अगर आप मेडिसिन की बात करें तो ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है। ये एजिथ्रोमाइसिन की एंटीबायोटिक मेडिसिन है। ये सेंडोज की बनाई हुई प्रोडक्ट है। इसमें 1 स्ट्रिप में 3 टैबलेट्स जो हैं वो आते हैं, और ये 500 के एजिथ्रोमाइसिन की टैबलेट है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 62 रुपीज़ है पर 3 टैबलेट की, और पर टैबलेट में यहाँ पे 500 mg जो है वो एजिथ्रोमाइसिन आपको मिलती है। तो इसको आपको इस्तेमाल करना है एंटीबायोटिक के रूप में, और ये ईएनटी में बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक माना जाता है। गले के लिए काफ़ी अच्छी एंटीबायोटिक जो है वो माना जाता है। इसको आप 1 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना खाने के 1 घंटे बाद आप सुबह में भी ले सकते हैं या फिर आप रात में भी इसे ले सकते हैं। 3 दिन इसे आपको इस्तेमाल करना है। तीसरी जो मेडिसिन है वो है बेटनीसोल मेडिसिन। इसकी 20 टैबलेट की स्ट्रिप आती है, और इसके अंदर बीटामिथासोन का इस्तेमाल किया जाता है, और इसे आप सुबह शाम आपको इस्तेमाल करना है। 20 टैबलेट की प्राइस अगर आप देखें तो लगभग 10 रुपीज़ के आसपास है। तो काफ़ी सस्ती टैबलेट ये है। तो इन तीनों मेडिसिन को आपको इस्तेमाल करना है अगर आपको ड्राई कफ की समस्या रहती है, या फिर मौसम बदलने की वजह से जो खांसी की समस्या होती है, सूखी खांसी की, उसमें आप इन तीनों मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही जल्द और क्विक रिलीफ जो है वो आपको मिल जाती है। और कफ सिरप का इस्तेमाल आप दिन में 3 टाइम कर सकते हैं। एडल्ट हैं तो आप 10 ml इसका इस्तेमाल 3 टाइम करें, सुबह, दोपहर और रात। और इसका इस्तेमाल करने के बाद आपको पानी का इस्तेमाल आधे घंटे तक नहीं करना है। तो आपकी जो गले की समस्या, गले में जो एलर्जी की समस्या है वो बहुत ही जल्द और क्विक दूर जो है वो हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। अगर आप कफरिल डी सिरप का इस्तेमाल करने जा रहे होंगे तो इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।